खोआ तो गाइस देखो खोआ तो गाइस देखो नानी मैं डाकू एक नंबर दा हां जे। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। तो कैसे मेरी वीडियो फैमिली, होप सब अच्छे होंगे, सोने चाहिए। तो गाइस आज का व्लॉग स्टार्ट कर रहा है अपने रूम से। तो गाइस इस व्लॉग में हम देखेंगे रिएक्शंस जो होंगे अपनी नोबिता पे। तो गाइस मैंने अपनी नोबिता पे किए हैं 2 एग्जॉस्ट इंस्टॉल येस्टरडे ही किए गाइस। तो गाइस मैं दिखाऊंगा इसमें अपने क्या रिएक्शंस आते हैं पब्लिक के। तो गाइस व्लॉग में स्टार्ट से सॉरी वीडियो में स्टार्ट से तक बने रहना, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक। तो गाइस चलते हैं व्लॉग की ओर। गाइस देखो यार, अपनी नोबिता पे मैंने कल ही इंस्टॉल किए हैं ये 2 चीज़। गाइस देख लो, गाइस इधर देख लो एग्जॉस्ट। मैंने उसी तरह इसको अपने 2 एग्जॉस्ट इंस्टॉल किए थे। तो गाइस बाकी इस वाले मुझे एग्जॉस्ट अच्छे लगे थे, लेकिन मैंने ऑल वॉक जैसी बाइक के लगवाया है। तो गाइस इसकी मैं आपको साउंड सुनवा देता हूँ एक बार। तो गाइस देखो खोआ तो गाइस देखो। तो गाइस इस वीडियो में आपको देखने जाना है पब्लिक का रिएक्शन क्या होगा हमारे एग्जॉस्ट पे। तो चलते हैं हम ब्लॉग की ओर। तो गाइस साउंड सुनो इसकी। गाइस मोहल्ले में तो यार खाया भी नहीं कोई, किसका रिएक्शन देखना है। तो गाइस एक रिएक्शन कैट का, वो देखो। तो गाइस कैट मेरे एग्जॉस्ट को देख के भाग गई।